मैं इस दुनिया का राजा हूँ, मैं तो पापा हूँ, पापा इस दुनिया का पापा। और बेटे हम दोनों तुम्हारे पापा हैं। अच्छा बेटे तो चल आज देखते हैं किसमें कितना है दम। हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मैं हूँ पाकिस्तान से और तुम दोनों कहाँ से हो? बेटा हम दोनों तो इंडियन आर्मी से हैं, इसीलिए इंडिया वाले दबा के लाइक और सब्सक्राइब करो। आज इनको इनकी औकात दिखानी है। अच्छा बेटा मेरा इंजन 22,000 सीसी का होता है जो 1200 HP की पावर देता है। और तेरा बोला था ना बेटे बाप से पंगा नहीं। मेरा इंजन 25,000 सीसी का होता है जो 1500 HP की पावर देता है। ओ भाई आपका इंजन तो बहुत पावरफुल है। बेटा इंडियन आर्मी से होना इसीलिए। और मेरा इंजन तो बस 525 HP की पावर देता है। अच्छा चल मेरी प्राइस है 60 करोड़। और सर आपका? बेटा मेरी प्राइस में तो तेरा पूरा पाकिस्तान जाएगा, क्योंकि मेरी प्राइस है पूरे 125 करोड़ और मेरी प्राइस तो बस 40 से 45 लाख है। तो दोस्तों अगर हम दोनों टैंक की फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा? आप लोग कमेंट में